मजे ही मजे। सुबह दूध लेने बाहर निकली और फैंस लोगों ने घेर लिया। इसकी माँ का मजे ही मजे। सारे एक्स बॉयफ्रेंड पैरों में गिर रहे हैं, आके माफी मांग रहे हैं। अच्छा। इसकी माँ का मजे ही मजे। और स्पॉन्सरशिप वाले वो तो डायरेक्ट सीधा घर पे ही आ रहा है चेक लेकर। इसकी माँ का मजे ही मजे।